होता है तो आपको पता नहीं होगा, इस बोरे में बैठे तो कुबड़ ठीक हो जाता है। मुझे उतारो, आपको ही पता चल जाएगा। हमारे लोग अब तक आ जाने को होना था, पता नहीं क्यों नहीं आए। फिर से यह बोरा ले जाकर जिनका है उनको दिए तो वो लोग 1 घंटे के 100 मुद्राएं नाक पकड़कर वसूल करेंगे। ऐसा कहता है भोलाराम। वो बात है क्या, मुझे भी कुबड़ है, मुझे भी थोड़ी देर बैठने देता क्या, तेरे को 100 मुद्राएं देता हूँ। ऐसा कहता है लाल किशन। तो भोलाराम कैसे तो भी करके बोरे से बाहर आकर लाल किशन को उस बोरे में फिर से पेड़ के डाल को बांधकर अपने रास्ते से निकल जाता है। बाद में जगन्नाथ अपने आदमी के साथ आकर पेड़ के डाल को काटकर समुद्र में गिरा देता है। कुछ महीने गुजर जाते हैं। एक दिन भोलाराम जानबूझकर जगन्नाथ के घर के तरफ आता है। जगन्नाथ उसको देखकर चौंक कर, तू मर गया था ना, फिर से कैसे आ गया करके आश्चर्य से पूछता है। अच्छे लोग कभी नहीं मरते, सुना ही होगा ना। मैं समुद्र में गिरते ही समुद्र के राजा के सिपाही आकर मुझे लेकर गए। समुद्र राजा ने मेरा अच्छा आदर सत्कार करके अपने राज्य में ही रहने को बोले। मेरी अप्सरा जैसी लड़की से शादी कर दिए। वहाँ पर सब अप्सराएं हैं। वहाँ पर जिधर देखो उधर सोना हीरे मोती है। वहाँ पर उनको खाने पीने के सिवा और कोई काम नहीं है। मैं काम करने वाला हूँ, मुझे वहाँ पर ठीक नहीं लगा, इसलिए चले जाता करके समुद्र राजा को बताया। वो नहीं बोले। मैं मुझे जाना है करके बताया। उन्होंने कहा जब दिल करे तब आ जाना और अपने खास दोस्तों को भी लाते रहना करके बताए। मेरी पत्नी को साथ लेके चलता बोला तो वो इस दुनिया में नहीं आती बोली। ऐसे कहता है भोलाराम। अरे ये तो पागल है, बेवकूफ है। मैं तो वहाँ के सभी औरतों से शादी करके राजा को वहाँ से हटाकर मैं राजा बन जाता था करके सोचता है जगन्नाथ और भोलाराम से। अरे तुझे पुण्य मिलेगा रे, एक बार मुझे उस दुनिया में लेकर चल, ऐसे कहता है। भोलाराम पहले नहीं मानता, बाद में जबरदस्ती करने से मान जाता है। आप ये बात बाहर किसी को मत बताना, चुपचाप मेरे साथ आओ, नहीं तो हम लोग भी आएंगे करके सभी लोग पीछे पड़ेंगे बेवकूफ। कल सुबह 2 नाव तैयार करके रखता हूँ करके कहता है भोलाराम। अगले दिन समुद्र के किनारे में 2 नाव तैयार रहते हैं। एक लकड़ी का था और दूसरा मिट्टी का था। जगन्नाथ के आते ही उसको मिट्टी के नाव में चढ़ाकर वो लकड़ी के नाव में चढ़ता है। दोनों नाव समुद्र में बहुत दूर जाने के बाद भोलाराम अपने चप्पू से जोर जोर से अपने नाव पर मारते हुए, इसकी आवाज से समुद्र के दूत आएंगे, ऐसे कहता है। जमींदार जगन्नाथ इधर उधर देखकर ज्यादा देर बर्दाश्त नहीं कर पाता। मेरे नाव पर मारे तो आवाज ज्यादा आएगा करके खुद के नाव पर चप्पू से जोर जोर से मारते ही वो मिट्टी का नाव टूटकर जमींदार जगन्नाथ समुद्र में डूब जाता है। भोलाराम हंसकर अपने नाव से वापिस आ जाता है।